أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. حميم سجدہ کی چند آیات کی تلاوت کی گئی ہے. اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، ان الذین قالوا ربنا اللہ، جن لوگوں نے کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے، ثم استقاموا، پھر اپنے اس قول پر قائم رہے اور عمل میں برقرار رہے. تتنزل علیہم الملائکہ، ان کے اوپر فرشتے اترتے ہیں اور یہ ارشاد فرماتے ہیں، اللہ تخافوا ولا تحزنوا، کہ تم لوگ خوف نہ کرو اور رنج نہ کرو. جو ہو گیا اس پر کوئی خوف کوئی رنج نہ کرو، ہو گیا ہونے دو، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوا، اور آئندہ تم کوئی خوف نہ کرو، اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ ہے. وَأَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ، اور جنت کی بشارت قبول کرو، الَّذِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ، جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا ہے. تو اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل ایمان کے لیے بڑی بشارت اللہ تعالیٰ نے اس میں بیان فرمائی ہے، جن لوگوں نے کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے، اپنے منہ سے کہا اور پھر اس پر قائم و دائم رہے، ہمارا رب اللہ ہے تو ہم اس کے علاوہ کسی سے ڈریں گے نہیں، ہمارا رب اللہ ہے تو ہم اس کے علاوہ کسی سے امید نہیں رکھیں گے، ہمارا رب اللہ ہے تو ہم اسی کے آگے جھکیں گے، اسی کی عبادت کریں گے، اسی کے راستے کی دعوت دیں گے. ثم استقاموا، لیکن صرف زبان سے کہنا کافی نہیں ہے، بلکہ ثم استقاموا، پھر زندگی میں اس قول کو نبھانا یہ ضروری ہے، یہ استقامت یہ شرط ہے. اور استقامت سب سے مشکل چیز ہے، کہہ دینا اور کلمہ پڑھ لینا یا زبان سے اقرار کر لینا یہ تو آسان ہوتا ہے، لیکن استقامت اختیار کرنا، استقامت کا مطلب صراط مستقیم پر چلتے رہو. تو صراط مستقیم پل صراط ہے آخرت میں، سمجھو دنیا میں صراط مستقیم پر قائم رہنا پل صراط پر چلنا ہے. جو صراط مستقیم پر چلتا رہا پل صراط بھی اس کے لیے آسان ہو جائے گا. انسان صراط مستقیم ہی کو چھوڑ دیتا ہے، بہت معمولی معمولی عذر کی وجہ سے
जिंदगी में थोड़ी सी कोई बात पेश आ गई, बस उसने इस अल्लाह ताला के रद्द होने के इकरार से इनहिराफ कर लिया, उसने गैरुल्लाह से उम्मीद लगा ली, उसने गैरुल्लाह को अपना राजिक खालिक मालिक किसी दर्जे में अपने अमल से तस्लीम कर लिया, उससे उम्मीद रख ली, वाबस्ता कर ली, उसने उसकी भी इताअत कर ली गैरुल्लाह की। जब हमारा रब अल्लाह है तो उसकी इताअत की जाएगी, उसकी नाफरमानी में किसी की इताअत जायज नहीं। और उसकी इताअत में अगर नफ्स पर कोई मशक्कत आएगी वो भी गवारा की जाएगी, और अगर उसमें नुकसान नजर आएगा तब भी गवारा किया जाएगा। मस्तकामू, क्योंकि रब का हुक्म है। तो जब बंदा इस तरीके से अपनी जिंदगी गुजारता है इस ईमान के साथ, तो फिर उनके लिए क्या बशारत है? फरिश्ते उतरते हैं। मैं मुफस्सिरीन ने कहा मौत के वक्त फरिश्ते उतरते हैं, जब उनकी मौत का वक्त आता है तो फरिश्ते फरिश्ते आ जाते हैं और कहते हैं ला तखाफू, तुम्हें कोई खौफ करने की जरूरत नहीं है जो आइंदा होने वाला है उसके सिलसिले में, क्योंकि अब तुम मरने वाले हो, तब डरो मत कि अब कब्र में क्या होगा, अब हश्र में क्या होगा, पुल सिरात पर क्या होगा, हम तुम्हें बशारत सुना रहे हैं। ला तखाफू वला तहजनू, और गम ना करो कि अब हम छोड़कर जा रहे हैं जो दुनिया और इतना पैसा और इतनी औलाद और ये चीजें सब छोड़कर जा रहे हैं, तो ये तो बहुत बड़ा घाटा हो गया। कुछ नहीं, और अब शुरू बिल जन्ना, जन्नत की बशारत कबूल कर लो। तो वो जब इस दुनिया से जाते हैं, जिंदगी भर इस्तिकामत इख्तियार की उन्होंने, अब मौत के वक्त अल्लाह के फरिश्ते उनको तसल्ली दिलाते हैं, उनकी आंख ठंडी करते हैं, उनके दिल को सुकून पहुंचाते हैं, और वो इस दुनिया से बिल्कुल इत्मीनान के साथ, सुकून के साथ वो रुखसत होते हैं। निशानी मर्द मोमिन बादू गोयम चू मर्ग मर्ग आयत तबस्सुम बर लबे उस, मर्द मोमिन की निशानी मैं तुम्हें बताता हूं कि जब मौत आती है तो उसके मुंह पर मुस्कुराहट होती है। फरिश्तों की बशारत की वजह से, अल्लाह ताला की तरफ से तसल्ली की वजह से वो बिल्कुल सुकून के साथ वो इस दुनिया से रुखसत होता है। काफिर वो जब जाता है तो वो परेशान होता है, वो घबराया हुआ होता है। फरिश्ते भी उसको धमकी देते हैं कि अब तुम्हारे साथ अब देखना क्या होगा, तुमने जिंदगी अपनी मनमानी गुजारी, अल्लाह को रब मान करके, अल्लाह को खालिक और मालिक मानकर तुमने जिंदगी नहीं गुजारी, तो अब तुम्हारे साथ जो होगा वो तुम भुगतोगे। तो फरिश्ते उनके ऊपर नाजिल होते हैं और कहते हैं कि खौफ ना करो। खौफ कहते हैं आइंदा डरने को, डरने की जरूरत नहीं। रंज ना करो, पिछले गम जो याद करना, पिछली चीजें का कोई बात नहीं है। दुनिया छूट रही है, इससे कई गुना बड़ी तुम्हें जन्नत मिलने वाली है, और जन्नत की बशारत कबूल करो जिसका तुमसे वादा किया जा रहा था दुनिया में। नहनु औलियाकुम फिल हयाति दुनिया, हम तुम्हारे दोस्त हैं दुनिया में भी, हमने तुम्हारा साथ दिया। फरिश्ते फिल हयाति दुनिया से ये बात पता चल रही है कि फरिश्ते दुनिया में भी मोमिनों का साथ देते हैं। वो कह रहे हैं दुनिया में भी हम तुम्हारे साथ थे। अहले ईमान की हिमायत होती है, नुसरत होती है, मदद होती है, अल्लाह ताला उनको नुकसान से बचाता है, अल्लाह ताला उनका दिफा करता है। अहले ईमान का इन्नल्लाह युदाफिउ अनिल्लज़ीना आमनू, अल्लाह ताला जो अहले ईमान है उनका दिफा करता है, मतलब जो उनको सताते हैं अल्लाह ताला उनको उनको दूर करता है, अल्लाह ताला उनसे इंतकाम ले लेता है। तो दुनिया में भी हमने तुम्हारा साथ दिया, और फिर आखिरा आखिरत में भी फरिश्ते कह रहे हैं कि हम तुम्हारे दोस्त हैं और तुम्हारा साथ देंगे और तुम्हें जाया नहीं होने देंगे। वलकुम फीहा मा तश्तही अनफुसुकुम, और आखिरत में तुम्हें वो सब मिलेगा जो तुम्हारा दिल चाहेगा। वलकुम फीहा मा तदअउन, और वो सब मिलेगा जिसका तुम मुतालबा करोगे। नुज़ुलन मिन गफूर रहीम, और ये गफूर रहीम की तरफ से जियाफत होगी, मेहमान नवाजी होगी। अब तुम मेहमान, मेहमान का कितना इकराम किया जाता है, तो अल्लाह के फरिश्ते कहते हैं कि अब तुम्हारा अल्लाह ताला की तरफ से इकराम होगा, जियाफत होगी। तो ये वो चीज है जिसके लिए मरने वाले, जिस चीज के लिए अमल करने वाले अमल करें, उसी पर जान फिदा कर दें अपनी अल्लाह की इस बशारत पर,
और सब कुछ कुर्बान करने के लिए तैयार हो जाना चाहिए। फिर आगे अल्लाह ताला ने एक और बात इरशाद फरमाई, वमन अहसनु कौलन मिम्मन दआ इला अल्लाह, उससे अच्छी बात किसकी हो सकती है जो कि अल्लाह की तरफ बुलाए और नेक अमल करे और कहे कि मैं फरमा बरदारों में से, इन्ननी मिनल मुस्लिमीन। ये भी अल्लाह ताला ने क्या प्यारे अंदाज में फरमाया, उससे अच्छी बात किसकी होगी, सवाल कर रहा है, तुम ही बताओ। हम लोग कितनी बातें करते हैं, तो बातें ये अल्लाह को राजी करने वाली भी होती है और अल्लाह को नाराज करने वाली भी होती है। ये दुनिया और आखिरत बनाने वाली भी होती है जबान से निकलने वाली बात, और ये दुनिया और आखिरत को तबाह करने वाली भी होती है। अब अल्लाह ताला ये मोहर लगा दे रहा है कि सबसे अच्छी बात दावत की बात है। इंसान अपनी जबान से कौन सी बात निकाले, तो फरमाया कि अल्लाह की तरफ बुलाने वाली बातें करो, अल्लाह से लोगों को जोड़ने वाली, मरबूत करने वाली, अल्लाह ताला से उम्मीद दिलाना, अल्लाह का खौफ दिलाना, अल्लाह से ताला से जो दूर है उनको अल्लाह के दर पर लाना, ये जो काम करता है उसकी बात सबसे अच्छी बात होती है। वमन अहसनु कौलन मिम्मन दआ, लेकिन उसके साथ अल्लाह की तरफ बुलाए और नेक अमल करे खुद भी। तो अगर नेक अमल नहीं करेंगे हम, तो हमारी बात जो अल्लाह की तरफ बुलाने वाली है उसमें असर नहीं होगा। तो हमको खुद भी नेक अमल करना होगा, तब अल्लाह की तरफ बुलाएंगे। तो ये अल्लाह ताला की तरफ से ये दावत, ये अल्लाह की तरफ से मोहर शुदा है, और ये इसमें अल्लाह ने इसके अच्छे होने का फैसला अल्लाह ने फरमा दिया कुरान में। तो इसलिए हमें ये चाहिए कि हम किसी भी अंदाज में हम जरूर अल्लाह की तरफ बुलाएं। मुअज्जिन जैसे अजान के जरिए से अल्लाह की तरफ बुलाता है, और आलिम वो अपने तकरीर के जरिए से बुलाता है, अपनी तहरीर के जरिए से अल्लाह ताला की तरफ बुलाता है, तो आप भी और हर शख्स वो अल्लाह की तरफ बुला सकता है। वो बस जिससे भी ताल्लुक रखे उसको वो अल्लाह की दावत दे, अपने घर वालों को अल्लाह की दावत दे, अपने पड़ोसियों को अल्लाह की दावत दे, अपने दोस्तों को अल्लाह की दावत दे, जहां उसने देखा मजमा, बस अल्लाह की बात उसने मौका महल समझकर और हिकमत के साथ, हिकमत और अच्छी नसीहत का भी अल्लाह ने जिक्र किया है कि दावत जो देना है वो रोशनी में देना है। ऐसा नहीं कि आपने दावत दी और हमने तो दावत दे दी साहब और वो समझ नहीं पाए या रिएक्शन हो गया। तो कुरान शरीफ में ये भी फरमाया है कि उदउ इला सबील रब्बिका बिल हिकमा, कि हिकमत से समझाओ लोगों को, ये अपना मिशन बना लो कि हमें कैसे लोगों को समझाना है कि लोग समझ लें। हजरत अली ने फरमाया कि लोग जैसा समझे वैसी बात करो। क्या तुम चाहते हो कि अल्लाह और उसके रसूल को झुठला दिया जाए, तो अल्लाह ताला की दावत दो, लेकिन पूरी प्लानिंग के साथ, पूरी बसीरत के साथ कि ये आदमी इस वक्त किस मूड में है और इसके क्या हालात हैं और हमें कैसे इससे बात करना है कि ये हमारी बात को कबूल कर ले और अल्लाह से जुड़ जाए। तो उससे अच्छी बात किसकी होगी जो अल्लाह की तरफ बुलाए और नेक अमल करे और कहे कि मैं फरमा बरदारों में से हूँ, यानी फिर तकब्बुर भी ना करे बल्कि अपने आप को मुसलमान कहे बस। और ये भी नहीं कि जमात बंदी कर ले कि हम उस जमात के हैं, हम उस जमात के नहीं, इन्नी मिनल मुस्लिमीन, ये ऐलान करे दाई कि मैं मुस्लिम हूँ और कुछ नहीं हूँ, बस मेरी पहचान क्या है, मैं मुस्लिम हूँ। मेरी पहचान ये नहीं कि मैं फुला गांव का रहने वाला हूँ, फुला खानदान का हूँ, फुला कबीले का हूँ, फुला जमात का हूँ, कुछ नहीं, एक मुसलमान हूँ, ये पहचान है। वला तस्तविल हसनतु वल सय्यिअ, और अच्छाई और बुराई बराबर नहीं हो सकती। अल्लाह ताला ने फरमाया इदफा बिल्लती ही अहसन, तुम बुराई को अच्छी से अच्छी आदत से और अच्छे से अच्छे अमल से दूर करो। कोई बुरा सलूक करे, तुम उसके मुकाबले में कितना अच्छा काम कर सकते हो उसके साथ, वो काम करो। फैजल्लि बैन का व बैन, ऐसा करोगे तो जिसके दरमियान और तुम्हारे दरमियान दुश्मनी है, कानो वली हमीद, वो जिगरी दोस्त बन जाए। कितनी अच्छा अल्लाह ताला हमको कितनी अच्छी नसीहत फरमा रहा है कि लोग तुमसे दुश्मनी करेंगे, लोग तुमको सताएंगे, गाली भी देंगे, लोग तुमको सताने के लिए कुछ भी तंज कर सकते हैं, ताना दे सकते हैं और अपने अमल से भी तुम्हें सता सकते हैं, लेकिन उससे बदला ना लो।
बल्कि फरमाए अल्लाह ताला ने कि अच्छी तरह से उसको जवाब दो और उसके साथ हुस्न सुलूक करके जवाब दो, बुराई का जवाब अच्छाई से दो। तो ऐसा होगा तो दुश्मन दोस्त बन जाएंगे तुम्हारे। ये दुश्मनों को दोस्त बनाने वाला नुस्खा कुरान शरीफ में अल्लाह ताला फरमाए जिगरी दोस्त बन जाएंगे। और आगे क्या फरमाया, वमा लक्काहा इल्ला लदीना सबरू, कि ये बात आसानी से कोई नहीं पाएगा कि बुराई का बदला अच्छाई से दे। ये तो जो हिम्मत वाले हैं, साबित कदम रहने वाले हैं, उन्हीं को ये चीज नसीब होती है कि वो लोगों की बुराई का बदला अच्छाई से देते हैं। वरना तो लोग क्या कहते हैं, ईंट का जवाब पत्थर से दे। और कुरान शरीफ कह रहा है, अल्लाह ताला फरमा रहा है कि पत्थर का जवाब फूल से दो, गाली का जवाब दुआओं से दो। और लेकिन ये कौन करेगा, जो हिम्मत वाले लोग हैं, जो सब्र साबित कदमी वाले लोग हैं। और ये किसी को नसीब नहीं होता है मगर साहिब किस्मत को, जिसकी बड़ी किस्मत होती है वो वही ये अमल करता है कि हुस्न सुलूक करता है, लोगों को वो अपना बना लेता है और अल्लाह ताला की तरफ भी बुलाता है। और अगर शैतान की तरफ से वसवसा आए तो फिर अल्लाह की पनाह में आओ, अल्लाह ताला सुनने और जानने वाला है। सबको वसवसे आ जाते हैं, दाइयों को भी वसवसे आ जाते हैं। तो अगर शैतान वसवसा दिलाए तो फिर अल्लाह से पनाह मांगो, औजु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, अल्लाह मुझे शैतान से बचा लीजिए। अल्लाह सुनने वाला है, जानने वाला है। जब तुम अल्लाह से पनाह मांगोगे अल्लाह पनाह बख्श देगा, शैतान से बचा लेगा। अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।